हेलो स्टूडेंट, स्टडी पावर पॉइंट की एक नए वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं यूपी पॉलिटेक्निक 4th सेमेस्टर ऑल ब्रांच के सबसे महत्वपूर्ण सब्जेक्ट एनर्जी कंजर्वेशन, जिसे शॉर्टकट में ईसी बोलते हैं। सभी ब्रांचों में यह सब्जेक्ट कॉमन है और न्यू आया हुआ है। आज जो हमारा वीडियो लेक्चर होने वाला है वो लेक्चर नंबर 2 होने वाला है और जो हमारा टॉपिक चल रहा था वो लेसन का नाम लेसन 9 था, जनरल एनर्जी 7 टिप्स। इससे पहले एक वीडियो लेक्चर में जिसमें जनरल एनर्जी 7 टिप्स के अंतर्गत लाइटिंग, फैन, इलेक्ट्रॉनिक्स आयरन, रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज के बारे में बताया था, कैसे एनर्जी सेव कर सकते थे। उसी प्रकार से आज की इस वीडियो में आज 4 टॉपिक बताऊंगा, जैसे कि एयर कंडीशनर यानी एसी में कैसे एनर्जी को सेव कर सकते हो, एंड वॉशिंग मशीन में कैसे एनर्जी को सेव कर सकते हो। उसके बाद टेलीविज़न यानी टीवी में, या कोई भी टीवी हो, कलर टीवी या ब्लैक एंड वाइट टीवी हो, कोई बात नहीं। उसके बाद कंप्यूटर में कैसे एनर्जी सेविंग टिप्स कर सकते हो। 4 टॉपिक लेकर आया हूँ। टॉपिक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट और मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ से 5 नंबर के कोई न कोई क्वेश्चन पेपर में फिक्स आएगा और आपको ज़्यादा नहीं, सिर्फ 5 या 6 पॉइंट लिखनी है और आपको 5 मार्क्स मिल जाएंगे आसानी से। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, एयर कंडीशनर, हिंदी में बोलते हैं इसको वातानुकूलन, यानी एयर कंडीशनर एसी में कैसे हम एनर्जी को सेव कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए, स्वचालित तापमान कट ऑफ, ठीक है, कट ऑफ का एसी यूज करना चाहिए। कहने का मतलब कि ऐसी एसी का यूज करना चाहिए जैसे कि मान लो हमने एसी का टेम्परेचर 20 डिग्री रख दिया, तो रूम में जब हमने एसी लगा दिए तो भाई 20 डिग्री पर 20 से वो नीचे करेगा नहीं। जैसे मान लो 21 डिग्री हुआ तो काम करना चालू कर दे, जैसे 20 पे हमने सेट किया, 20 से कम होता है तो काम ना करे। तो इस टाइप के हमें ऑटोमेटिक ऑपरेट होने वाले टेम्परेचर वाले एसी का हमें यूज करना चाहिए। दूसरे नंबर पर गाइस ये आता है, रेगुलेटर को लो कूल स्थिति में रखें। अब देखिए, अब रेगुलेटर जो होता है एसी में, कुछ जो एसी है एयर कंडीशनर में और रेगुलेटर है उसको लो कूल स्थिति में रखें। अब देखो यहाँ 2 तरीके से हैं। कुछ लोग होते हैं कि बहुत ज़्यादा लो कूल में रख देते हैं, तो ऐसा भी नहीं रखते हैं और न तो बहुत ज़्यादा उस तरीके से रखें। तो हमें क्या करना है, एक मीडियम रेंज का 20 डिग्री या 18 डिग्री पर इस तरीके से ऑलमोस्ट रखना चाहिए, जिससे हमारे रूम अच्छे से ठंडे भी रहें और अच्छे से हमारी बिजली बचत भी हो सके और हमारी जो फ्रिज एयर कंडीशनर एसी है उसकी दक्षता भी बरकरार रहे। नेक्स्ट बढ़ते हैं, देखिए पॉइंट्स का, खिड़की। ध्यान दीजिएगा, जिस रूम में खिड़की लगे मतलब एसी लगा हुआ है उसके खिड़की व दरवाजे को ठीक तरह से बंद करके रखना चाहिए। अब देखिए, अगर आप खिड़की और दरवाजे को भाई साहब नहीं बंद करेंगे तो आपका एसी जो ज़्यादा काम करेगा और ज़्यादा करेगा तो बिजली ज़्यादा लेगा। अब बिजली ज़्यादा लेगा तो आपकी बिल भी ज़्यादा आएगी और साथ में उसकी इफिशियंसी पर भी असर पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए अगला जो हमारा है नेक्स्ट पॉइंट आता है यहाँ पे एसी में, एयर कंडीशनर में, गर्मी के दिन में। गर्मी के दिन में क्या करना चाहिए, देखिए गर्मियों में जहाँ तक हो सके थर्मोस्टेट को अधिक रखना चाहिए। अब थर्मोस्टेट से किस तरीके से अधिक रखेंगे तो क्या फायदा होगा, देखिए थर्मोस्टेट जब अधिक रखेंगे तो बाहरी तथा भीतरी तापमान में जितना कम अंतर होगा ऊर्जा का खपत भी उतनी कम होगी। कहने का मतलब थर्मोस्टेट को जब ज़्यादा रखेंगे तो अपने अकॉर्डिंग जितना आप सेट किए रहेंगे वालों कि भाई 20 डिग्री तक ठंडा करना है आपको, उसके बाद नहीं करना है, 18 तक करना है, तो उसके अकॉर्डिंग ये बाहर और अंदर के टेम्परेचर को मेंटेन करेगा। कहने का मतलब एक नियम ऑटोमेटिक पे कंट्रोल्ड होगा, तो यहाँ पे आपकी एनर्जी जो होगी वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पे सेव हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे बढ़ते हैं। अब देखिए एसी को कहाँ नहीं लगाना चाहिए। देखिए एसी जो होती है ना, एयर कंडीशनर के निकट पौधे को या पेड़ पौधे के निकट या पौधे के निकट हमको क्या, एसी जो एयर कंडीशनर उसको नहीं लगाना चाहिए। ठीक है, तो एयर कंडीशनर को वहाँ पे नहीं लगाएं जहाँ पे पेड़ पौधे हों। अगर वहाँ पे लगा देंगे तो एयर फ्लो रुक जाएगा, जिससे एसी को काम करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, मतलब ठंडा करने में, और उससे इफिशियंसी भी घटेगी और बिजली बिल और जो उसकी मतलब जो जिससे वो काम कर रहा है इलेक्ट्रिक वो ज़्यादा लेगा, तो जिससे क्या होगा भाई, आपकी एनर्जी सेव नहीं हो पाएगी। तो हमें कहाँ करना चाहिए, पेड़ों के आसपास में एसी, जिसे उसका जो लगता है इस तरीके से 2 टाइप की एसी आ रही है। एक तो डायरेक्ट विंडो एसी आती है जो कि विंडो पर लग जाती है, और दूसरी आती है सेपरेट टाइप की होती है जो कि एक पार्ट आपका होम में रहेगा और एक पार्ट आपके छत पर या कहीं साइड में लगा रहेगा, जो कि बाहर से और यहाँ पे मेंटेन करता है। अब देखिए रूम के एक बात और भी है, रूम के आकार के हिसाब से ही एसी लगाना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि देखो अगर नॉर्मली रूम अगर छोटा है तो उसमें खूब बड़ी सी एसी लाकर लगा दोगे तो भाई काम नहीं करेगा, मतलब काम तो करेगा लेकिन छोटे रूम है और आपने बड़ी एसी लगा ली तो सबसे पहले तो बड़ी एसी होगी तो महंगे पैसे की होगी, ज़्यादा रुपए की होगी, तो एक तो आपकी इकोनॉमिकल टाइप के लॉसेस हुए। दूसरे ये कि भाई जब बड़ी एसी है तो काम भी ज़्यादा करें, इलेक्ट्रिक सप्लाई ज़्यादा खाएगी, मतलब सोर्स ज़्यादा लेगा, तो वहाँ
से क्या होगा, हमारी इलेक्ट्रिकल वाला भी सिस्टम में ज़्यादा भाई सप्लाई खाएगा, मतलब लेगा उसको, तो वहाँ पे आपको हानि ही होगी और कुछ नहीं। तो कहने का मतलब ये हुआ कि जैसा रूम हो उसी के हिसाब से हमें एसी को लगवाना चाहिए, लगाना चाहिए। नेक्स्ट गाइस है रूम। ध्यान दीजिएगा, रूम में जो भी सामान रखा रहता है एसी क्या करता है, उसको भी ठंडा करता है। जैसे एक रूम में क्या होते हैं, बेड वगैरह होते हैं सोने के लिए, और भी बहुत सारे सोफा वगैरह भी होते हैं, इस तरीके से काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। तो वहाँ पे क्या होगा कि अगर ये सब चीज़ें रखी होंगी तो वो भी तो उनका टेम्परेचर होता है। अगर इस कंडीशन में आप करेंगे तो इतनी सारी चीज़ें लगेंगी, तो जो हमारा एसी होगा वो क्या करेगा, जो रूम में जितनी भी सामग्री रखी होंगी सबको ठंडा करेगा। तो देखिए, इसलिए क्या करेंगे कि हम कमरे में जितने सामान की जरूरत हो, जितना सामान रखें उतना ही, जितना कम सामान रखेंगे बेहतर है, क्योंकि ज़्यादा चीज़ें रहेंगी तो ज़्यादा काम करना पड़ेगा हमारे एसी को, और जब एसी ज़्यादा काम करेगी तो भाई जाहिर सी बात है कि ऊर्जा ज़्यादा से ज़्यादा खपत हो ही जाएगी। ठीक है, लेकिन हमें क्या करना, हमें तो ऊर्जा बचाना है ना, इसलिए रूम में जितना जरूरत हो सामान उतना ही रखना चाहिए। अब देखिए, नेक्स्ट नंबर पर आता है वॉशिंग मशीन। व्हाट इज वॉशिंग मशीन, और वॉशिंग मशीन मतलब 7 टिप्स इन वॉशिंग मशीन। कैसे इसमें हम एनर्जी को सेव कर सकते हैं, इसके बारे में आइए देखते हैं। जैसे सबसे पहले वॉशिंग मशीन में जल की अनुकूल मात्रा का यूज़ करना चाहिए। ठीक है, ये नहीं कि हम यहाँ पे लाएं और जल में मतलब ठंडा, बहुत ठंडा एकदम कोल्ड वाटर में वॉशिंग मशीन डाल करके कपड़े धो रहे हैं, या बहुत हॉट वाटर करके धो रहे हैं, नहीं, हमें नॉर्मल से जितनी जरूरत हो बस उसी टाइप का यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट आता है विद्युत ऊर्जा बचाने के लिए टाइमर सुविधा उपलब्ध होनी चाहिए। कहने का मतलब यार, अगर वॉशिंग मशीन उसमें टाइमर लगा होगा, जैसे 1 मिनट तक उन्होंने कपड़े धोए उसमें, तो हमें भाई पता चल जाएगा 1 मिनट तक बस चलाना, उसके बाद रुक जाए, क्योंकि टाइमर से लगे रहेंगे, हमें पता चल जाएंगे। नहीं तो ऐसे लगा कि भाई बिजली खा रहा है, क्या पता क्या कर रहा है। ठीक है, तो इस वजह से हमें टाइमर सुविधा का यूज करना चाहिए। नेक्स्ट है डिटर्जेंट की उचित मात्रा का यूज करना चाहिए। ये नहीं कि 2 ही 4 कपड़े, मान लो 2 शर्ट 2 पैंट धोने, तो थोड़े से डिटर्जेंट डालें, या ज्यादा खूब ना डाल दें, ना तो बहुत कम ही डालें, ना तो ज्यादा डालें, जितनी जरूरत हो बस उसी के ऑलमोस्ट नियर अबाउट में डालें, बस इतना, ताकि वो अच्छे से काम करते हैं। नेक्स्ट है अत्यधिक गंदे कपड़े को गर्म पानी का यूज करना चाहिए। ये नहीं कि बहुत ज्यादा कपड़ा गंदा हो चुका है, हम उसको ले गए भाई वॉशिंग मशीन में डाल दिए, तो क्या होगा, वहां पे ज्यादा देर तक कार्य करने गए और वहां पे वो साफ भी नहीं होगा उतना अच्छे से। तो इसलिए आपको क्या करना चाहिए, वॉशिंग मशीन के केसेस में कपड़े को अगर बहुत गंदा है तो पहले उसको थोड़ा सा गर्म पानी से धो लेना चाहिए, फिर उसके बाद आप इस वाले मतलब वॉशिंग मशीन में धो सकते हैं। नेक्स्ट गाइस आता है कपड़ा। अब देखिए, कपड़ा जहां पर वॉशिंग मशीन होती है वहां पे ड्रायर भी रखा रहता है। ड्रायर का मतलब क्या होता है, कपड़े सुखाने की मशीन। तो कपड़े को ड्रायर में सुखाने के बजाय सूर्य के ताप में या खुले हवा में सुखाएं। देखिए, ड्रायर में सुखाएंगे तो भाई आपको पता, जाहिर सी बात है, इलेक्ट्रिसिटी खर्चा होगी, इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा लगेगी, तो भाई एनर्जी सेविंग कहाँ से होगी। तो अगर वहाँ पर उपलब्ध हो सके तो आप धूप में सुखा लीजिए या तो खुले हवा में सुखा लीजिए, काम चल जाएंगे। तो इससे भाई आपकी एनर्जी भी काफ़ी मात्रा में बचत हो जाएगी। नेक्स्ट गाइस जो आपका आता है, इससे और क्या होगा, जब भाई आप खुले में सुखाएंगे तो इससे विद्युत की तो बचत होगी, साथ में कपड़े का भी जीवन काल की बचत होगी। यानी जो कपड़ा हमारा है, जो क्लॉथ है, उसकी जो लाइफ है वो लॉन्ग हो जाएगी, वो क्या होगा, ज़्यादा हो जाएगी। अब देखिए, हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक गाइस हमारा आता है टेलीविजन यानी टीवी। कैसे हम टीवी में यानी टेलीविजन्स में कैसे हम एनर्जी को सेव कर सकते हैं, आइए इसके बारे में समझते हैं। जैसे सबसे पहला क्या है, जो एलईडी होता है, सदैव एलईडी या एलसीडी टीवी का यूज़ करना चाहिए। देखिए क्या होता है कि काफ़ी जो पहले की पुरानी टीवियाँ हैं उसमें पिक्चर ट्यूब्स वगैरह होते हैं जो कि कांचेस की बनी होती है, उनकी साइज भी काफ़ी ज़्यादा होती है, उनका वेट भी ज़्यादा होता है और ज़्यादा प्लेस भी घेरती हैं, तो अगर और वो इलेक्ट्रिसिटी भी ज़्यादा लेती हैं। लेकिन जो हमारी एलईडी और एलसीडी टीवी होती है ये ऑलमोस्ट यार 40 वाट, बहुत ज़्यादा 100 वाट की होती है, उससे कम ही होती है। 40 वाट जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है 40 वाट तक की, 50 वाट तक की होती है। तो जब 40-50 वाट होती है, लेकिन जो वो वाली पुरानी किस्म की टीवी है उनकी भाई जो वाटेज है, उनकी शक्तियाँ जो लेने की वो बहुत ज़्यादा है, तो उससे हमारी एनर्जी क्या होगी, ज़्यादा कंज्यूम होने लगेगी। तो लेकिन अगर बचाना है तो हमें एलईडी या एलसीडी का यूज़ करना चाहिए। नेक्स्ट है टीवी का वॉल्यूम एक निश्चित सीमा तक होना चाहिए। अब देखिए कुछ लोग क्या होता है कि जो टीवी होती है ना उसके वॉल्यूम को बिल्कुल डीजे की तरह बचाते हैं, मतलब बहुत तेज करते हैं, अपने तो अपने बगल वाले को भी डिस्टर्ब करेंगे, डिस्टर्ब बगल वाले को भी कर रहे हैं, और उससे क्या हो रहा है, वॉल्यूम ज़्यादा है, ज़रूरत हमें थोड़ी
की थी तो उससे क्या होगा भाई, एनर्जी हमारी फालतू की वेस्ट हो जाती है। ठीक है, तो बचाने के लिए क्या करना चाहिए, एक निश्चित सीमा तक ही होना चाहिए जितनी जरूरत हो। उसके बाद टीवी का कॉन्ट्रास्ट एंड ब्राइटनेस कम होना चाहिए। देखिए कुछ लोग क्या होते हैं, टीवी की जो कॉन्ट्रास्ट एंड ब्राइटनेस है ना उसको भी खूब बढ़ा के रखे रहते हैं, तो भाई एक नॉर्मल सा रखा जाता है जितना चल सके, तो उसको भी कम करने से हमारी एनर्जी जो इलेक्ट्रिकल पावर है उसकी बचत होगी। नेक्स्ट है टीवी को फैमिली के साथ देखना चाहिए। जी हाँ, आपने सही सुना, ये तो बहुत अच्छी बात है यार। टीवी को कोशिश करना चाहिए, अगर फैमिली 4 लोग देख रहे हैं, मान लो आपके 4 भाई साहब हैं, आप ऐसे हैं, तो आपके घर में 4 टीवी लगी है, तो गाइस आप क्या करेंगे कि सब लोग अलग अलग टीवी चलाएंगे, तो आपको पता है कि जाहिर सी बात है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा आपका कि जब 4 टीवी लगी रहेगी तो यहाँ पे ज़्यादा एनर्जी आपकी कंज्यूम होगी। अगर आप फैमिली के साथ बैठकर देख लेते हैं तो आपके आसानी से हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपकी बिजली बचत हो सकती है। अगला गाइस ये है, अगर संभव हो सके, यदि संभव हो सके, उपलब्ध हो सके, तो टीवी के प्रोग्राम को रिकॉर्ड कर लें, बाद में देखें, क्योंकि कुछ काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं कि एक लोग दूसरा देख रहे हैं और दूसरा, तो एक को रिकॉर्ड कर लिए, दूसरों को देख लीजिए, तो इससे क्या होता है कि आप ले जाकर उसको लैपटॉप्स में या मोबाइल में या कंप्यूटर्स में देख लें, तो उससे आपकी एनर्जी सेविंग्स थोड़ी सी हो जाती है। नेक्स्ट गाइस होता है, यदि संभव हो सके तो टीवी या प्रोग्राम, ठीक है, टीवी के प्रोग्राम को मोबाइल या लैपटॉप में देखने का प्रयास करें। अब देखिए ये काफ़ी अच्छी बात है, अगर हो सके, ठीक है, संभव है तब, तो आप टीवी के प्रोग्राम को जब मोबाइल में देखेंगे तो पता है मोबाइल कम ऊर्जा पे काम करती है, लैपटॉप्स भी कम ऊर्जा पे, तो इस तरीके से आपके एनर्जी की बचत हो जाएगी। नेक्स्ट है, घरों में अगर हम बात करें टीवी की तो 32 इंच तक के ही टीवी रखने चाहिए। ये नहीं कि 64 इंच, 52 इंच, इस तरीके 42 इंच और इस तरीके से बड़ी, इससे मतलब 35 इंच, इस तरीके से ढेर सारे इंच की टीवी लगाने से घाटा ही है, क्योंकि 32 इंच की टीवी पर्याप्त होती है, बहुत बड़ी होती है 32 इंच, लेकिन इससे कम ही रखना चाहिए तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो इससे क्या होगा भाई, अगर इतना रखेंगे तो हमारी एनर्जी जो है, इलेक्ट्रिकल सप्लाई, इलेक्ट्रिकल पावर है, उसकी बचत होगी, यानी सेविंग हो जाएगी। नेक्स्ट गाइस आता है चौथा पॉइंट, जिसका नाम है कंप्यूटर। अब देखिए कंप्यूटर में हम कैसे एनर्जी को सेव कर सकते हैं, इसके बारे में सबसे पहला कि डेस्कटॉप मतलब वही जो डेस्कटॉप आपका CPU अलग होता है, मॉनिटर अलग होता है, पावर आपका UPS अलग होता है, इस तरीके से उसको डेस्कटॉप बोलते हैं। तो डेस्कटॉप के स्थान पे हमें क्या करना चाहिए, लैपटॉप का यूज़ करना चाहिए। ठीक है, लैपटॉप का यूज़ करना चाहिए, क्योंकि लैपटॉप जो होता है डेस्कटॉप की अपेक्षा में बहुत कम उसकी अपेक्षा बिजली खर्च करता है। या ध्यान दीजिए, स्क्रीन सेवर का यूज़ करने के बजाय, कुछ लोग स्क्रीन सेवर लगा देते हैं, भाई कम बिजली खाएगा, यानी उसके बजाय क्या करना चाहिए, मॉनिटर को आपके क्या करना चाहिए, मॉनिटर को, जो आपका मॉनिटर लगा है उसी को ऑफ कर देना चाहिए, जिससे क्या होगा कि ज्यादा बिजली की बचत होगी। स्क्रीन सेवर लगाने से उतना नहीं होगा, ठीक है, जितना कि आप उसको ऑफ कर देंगे। देन उसके बाद यार जो नेक्स्ट पॉइंट है वो कंप्यूटर की जो मॉनिटर है, ठीक है, कंप्यूटर की मॉनिटर की जो ब्राइटनेस है को कम करने से ऊर्जा की बचत होती है। कंप्यूटर की जो मॉनिटर, उसकी अगर ब्राइटनेस को हम कम रखेंगे तो उससे हमारा क्या होगा, ऊर्जा यानी जो हमारी एनर्जी है वो हमारी क्या होगी, बचत होगी। उसकी ब्राइटनेस अगर जितनी जरूरत है उतना रखें। अब नेक्स्ट पॉइंट है कंप्यूटर में एनर्जी सेविंग की टिप्स की लास्ट पॉइंट है, जो कि ये है गाइस कि जब कंप्यूटर अधिक समय तक, जब हमारा कंप्यूटर अधिक यानी लॉन्ग टाइम तक यूज में ना हो तो उसे हमें क्लोज ही कर देना चाहिए। कुछ लोग जैसे 10-5 मिनट के लिए या 15 मिनट के लिए तो ना क्लोज करोगे चलेगा, लेकिन मान लो घंटों के लिए या 2 घंटों के लिए है तो हमें कंप्यूटर को क्लोज ही कर देना चाहिए, जिससे हमारे क्या होगा, काफ़ी एनर्जी बचत हो जाएगी। और यदि कम समय के लिए यूज में ना हो तो स्लीप मोड में डाल दो। लॉन्ग टाइम के लिए तो उसको ऑफ कर दो, अगर कम समय के लिए 10-5 मिनट के लिए है तो उसको स्लीप मोड में कर दो, तो कुछ हमारी एनर्जी स्लीप मोड में करोगे कुछ बचेगी, लेकिन क्लोज कर दोगे उसमें हमारी स्लीप की अपेक्षा क्लोज में ज़्यादा एनर्जी की हमारी क्या होगी, सेविंग हो जाएगी। सो गाइस, इस तरीके से लेक्चर नंबर 2 में आपने जनरल एनर्जी सेविंग टिप्स के अंतर्गत एयर कंडीशनर, वॉशिंग मशीन, टेलीविज़न, कंप्यूटर्स में कैसे एनर्जी सेविंग करते हैं इसके बारे में जाना। आई होप गाइस आपको लेक्चर नंबर 2 पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, नए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली अपडेट्स एंड मोर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। थैंक यू।